हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज हम होली के अवसर पर प्रैंक वीडियो बनाना चाहते हैं और हम मौला टाउन में हैं। और मौला टाउन में देखो बाइक वाले जा रहे हैं भैया कई लोग के साथ और साइकिल वाले के साथ प्रैंक वीडियो बना। तो हम चाहते हैं कि आप वीडियो को बिना रोके पूरा देखते जाए। भी पड़ेगी। हाँ, जो पढ़ना है वो सुनेंगे, वीडियो खा लेंगे ना यार, कोई दिक्कत है क्या। तो आपको आगे देखते रहे। थैंक यू। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
होली। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।